Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Here myself Vaishnavi Nigam, and today I'm here to teach you the English chapter, that is my greatest Olympic prize. So guys, this story is written by Jesse Owens, and in this story he written his experience which he experienced in Olympic game which was held in Berlin in 1936. So before starting this story, I would like to tell you some background of this story. So guys, इसमें क्या था, एक एट दैट टाइम 1936 द जर्मन वॉज रन बाय एडोल्फ हिटलर, और सॉरी रन बाय द डिक्टेटरशिप ऑफ एडोल्फ हिटलर. सो एंड ही ऑर्गेनाइज द थ्योरी दैट इज नाजीज आर्यन सुपीरियोरिटी थ्योरी. According to this theory, the German think that they are superior and rest are inferior. And to aim this theory, what is the aim of this theory? The aim of this theory is to reunite all the Germans. It might be coming 2 marks questions. What is the Nazis Aryan superiority theory, or explain Nazis Aryan superiority theory and who organized it. And the narrator, that is Jesse Owens, he did not believe any such type of a theory, and especially the Nazis Aryan superiority theory. And one people also which was living in German in the country of Adolf Hitler, he also not believe in this Nazis theory. Whose name was Luzlong. Maybe this theory was organized for the for racial hierarchy, and maybe it may be. So guys, let's start the story. So that is my greatest Olympic prize, which was written by Jesse Owens. So it was the summer of 1936. The Olympic Games were being held in Berlin. Because Hitler childishly instances that his performers were members of a master race, nationalistic feeling were at the all time high. So guys, इसमें है कि जो मतलब summer में 1936 में एक Olympic game हुआ था बर्लिन में, तो ये एक अपॉर्चुनिटी थी अडोल्फ हिटलर के लिए कि वो अपने कंट्री को शो कर सकते हैं कि आर्यन रेस जो है वो सुपीरियर है सबसे. सो आई वॉजंट टू वरीड अबाउट ऑल दिस, मीन्स जैसे एवंस कह रहे हैं, मैं इन चीज़ के लिए वरी नहीं था, मतलब इतना परेशान भी नहीं था. आई डिड ट्रेन स्वेटेड एंड डिसिप्लिन्ड माईसेल्फ फॉर 6 years विद अ गेम इन माइंड. While I was going over on the board, all I could think about was taking home one or two of these gold medals. I had my eye specially on running broad jump a year before as a sophomore at Ohio State University. I did set the world's record of 26 feet 8-1/4 inches. I don't know how to pronounce this. So everyone kind of expected me to win that Olympic event hands down. Means hands down coming very easily. सो गाइज, इसमें इस पैराग्राफ में क्या है कि ये जो जेसी एवंस है वो कह रहे हैं कि मैं इस चीज़ के लिए तो बिल्कुल परेशान ही नहीं था कि वो मतलब एडोल्फ हिटलर उनके पास एक अपॉर्चुनिटी है, ये चीज़ उसके लिए वो कुछ परेशान नहीं थे, क्योंकि उनको पता था कि मैं ये गेम को अपने माइंड में लेके चल रहा था. पूरे 6 years तक मैंने उसके लिए बहुत सी प्रैक्टिस की है, अपना पसीना बहाया है, डिसिप्लिन अपने आप को डिसिप्लिन किया है सिर्फ और सिर्फ इस गेम के लिए. और वो जब एक ओहियो स्टेट यूनिवर्सिटी में जब पढ़ते थे, तो मीन्स पढ़ते नहीं, यहाँ पे स्टडी का नहीं लिखा है, उन्होंने लिखा है कि एक साल पहले, 1 year before, मीन्स ओहियो स्टेट यूनिवर्सिटी में उन्होंने एक रिकॉर्ड बनाया था, दैट इज़ 26 feet 8-1/4 inches का.
गाइस इसमें आपको अभी तक 5 कीवर्ड्स मिले हैं, आप लोग अंडरलाइन कर सकते हैं, यू कैन जॉट इट समवेयर. दैट इज़ 1936 मींस एंड बर्लिन. द ओलंपिक गेम वाज हेल्ड इन बर्लिन इन 1936. दैट इज़ वेरी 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 इंपॉर्टेंट. एंड इन सेकेंड पैराग्राफ दैट इज़ 6 ईयर मीन्स जो जेसी एवंस थे उन्होंने अपने आप को डिसिप्लिन में रखा, अपने आप को इतना ट्रेन किया 6 ईयर तक. एंड यहाँ पे यूनिवर्सिटी का एक नेम है ओयू स्टेट यूनिवर्सिटी, वो बहुत इंपॉर्टेंट है. और इन्होंने कितने का रिकॉर्ड बनाया ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे ओयू स्टेट यूनिवर्सिटी में यहाँ इन्होंने रिकॉर्ड बनाया, फिर ये जब ओलंपिक गेम्स में जाएंगे वो भी रिकॉर्ड बनाएंगे, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है. ये रिकॉर्ड पूछा जाता है कि इन्होंने स्टेट यूनिवर्सिटी में कितना रिकॉर्ड बनाया और ओलंपिक गेम्स में कितना रिकॉर्ड बनाया. आप आगे पढ़ेंगे तो उसमें हम अंडरलाइन करवा देंगे. तो In third paragraph, I was in for a surprise when the time came for a broad jump trials. हाँ एंड गाइज उन्होंने अपने प्रैक्टिस में क्या किया था, उन्होंने एक ब्रॉड जम्प किया था. आई हैड माई स्पेशली हाँ उन्होंने ब्रॉड जम्प पे कुछ ज़्यादा ही इतना ध्यान दिया था, तो ब्रॉड जम्प भी आप लर्न कर सकते हैं. तो I wasn't surprised when the time came for a broad jump trials. I was startled to see a tall boy hitting the pit at almost 26 feet on his practice leaps. He turned out to be a German named Louis Long. I was told that Hitler had kept him under wraps. Evidently hoping to win the jump with him. तो उन्होंने जब देखा कि अरे ये तो टाइम ये मतलब ये ट्रायल्स का टाइम आ गया है, तो बहुत एक्साइटेड थे ट्रायल्स के लिए. और फिर उनके ट्रायल के पहले उन्होंने देखा एक बॉय था, टॉल बॉय, उसने एक रिकॉर्ड बनाया 26 फीट का प्रैक्टिस में बनाया उसने. तो वो सोच रहे थे कि अभी प्रैक्टिस में इतना बनाया है तो आगे चल के ये और क्या मतलब कितना बनाएगा. और फिर उन्होंने देखा कि ये जो बॉय है ये जर्मन बॉय है जिसका नेम लूज लॉन्ग है. तब उन्होंने देखा कि ये मतलब इन्हें फिर गुस्सा आ गया. फिर आई गेस दैट इफ लॉन्ग वन इट वुड एड सम न्यू सपोर्ट टू नाजीज आर्यन सुपीरियोरिटी थ्योरी. After all, I am a Negro, a little hot under the collar after Hitler's way. I determined to go out there and really show dare for her and his master race who was superior and who wasn't. मीन्स इसमें क्या था, उन्होंने अब सोचा कि ये लूज लॉन्ग अभी बना रहा है तो वो गेम्स में मतलब फाइनल गेम्स में कितना बनाएगा. तो इतना गुस्से में आ गए तो उन्होंने ये सोचा कि अगर ये जीत गया तो जो नाजीज आर्यन सुपीरियोरिटी थ्योरी है उसको एक सपोर्ट मिल जाएगा. और एक चीज़ यहाँ पे अंडरलाइन कर लीजिए, नीग्रो मीन्स नीग्रो, जो जेसी एवंस थे वो नीग्रो थे. यहाँ पे नीग्रो का मीनिंग है कि जो एक नीग्रो का मीनिंग होता है एक मेंबर होता है जो कि अफ्रीका के पास में रहता है, मीन्स मे बी अफ्रीकन अमेरिकन हो सकता है, जो अफ्रीका के पास में रहता है और उसको ऐसे क्लासिफाई किया जाए, उसके फिजिकल फीचर से क्लासिफाई किया जाए, उसको नीग्रो कहते हैं. तो मीन्स ये जो जेसी एवंस थे ये एक नीग्रो थे. और अ लिटिल हॉट अंडर द कॉलर, गाइस इसको भी आप अंडरलाइन कर लीजिए और इसका मीनिंग आप लिख लीजिए क्योंकि इसका मीनिंग आ सकता है. इसका मीनिंग है ही वॉज वेरी फ्यूरियस ऑन द पॉलिसी ऑफ हिटलर ऑन द बेसिस ऑफ रेशियल डिस्क्रिमिनेशन. मीन्स जो हिटलर थे वो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन पे बोलते थे कि मीन्स जो जर्मन्स होते हैं मोस्टली इतना मतलब ब्लैक नहीं होते हैं. उस टाइम
हम लोग को पता है कि पहले के टाइम रेशियल अब्यूज़ भी बहुत होती थी, तो उस पे भी है ये कि मतलब ये जो नीग्रो थे और जो मतलब नीग्रो अफ्रीका से बिलोंग करते थे, दैट इज़ फिज़िकल अपीरियंस से उन्हें क्लासीफाई किया जाता था, दैट इज़ वो ब्लैक होंगे तो इसलिए किया जाता होगा, या मे बी वाइट हो सकते हैं, मुझे इतना आइडिया नहीं है। तो इसका मीनिंग अ लिटिल हॉट अंडर द कॉलर का है कि ये इतने फ्यूरियस थे, ही वॉज़ वेरी फ्यूरियस ऑन द हिटलर्स पॉलिसी अबाउट रेशियल डिस्क्रिमिनेशन। देन डर फॉर हर, यहाँ डर फॉर हर का मीनिंग होता है लीडर, जो कि एडोल्फ हिटलर को बोला गया है यहाँ पे, इट रेफर्स टू एडोल्फ हिटलर, इसका मीनिंग होता है लीडर। देन एन एंग्री एथलीट इज अ एथलीट हु विल मेक मिस्टेक्स, एज एनी कोच विल टेल यू, आई वॉज नो एक्सेप्शन ऑन द फर्स्ट ऑफ माई थ्री क्वालिफाइंग जम्प्स, I leap from several inches beyond the takeoff board of for a foul. On the second jump, I fouled even worse. Did I come 3,000 miles for this? I thought bitterly, to foul out of the trials and make fool of myself. मीन्स इसमें क्या है कि जो अब क्या है, जेसी एवंस का चांस आया था, तो जो जेसी एवंस थे उन्होंने अपना ट्रायल किया, तो वो फर्स्ट ट्रायल में मतलब कुछ इंचेस बच गए, मतलब बचे के मतलब वो फाउल, उनका फाउल हो गया, और सेकेंड जंप में भी वो उनका फाउल हुआ, मीन्स वो क्वालिफाई नहीं कर पाए। सो फिर उन्होंने सोचा क्या मैं इसी के लिए इस फाउल को देखने के लिए मैं 3,000 मील से चल के आया हूँ, उन्होंने अपने आप में सोचा। हाँ, इसमें एक चीज़ है अंडरलाइन कर लीजिए, एन एंग्री एथलीट इज एन एथलीट हु विल मेक मिस्टेक्स, मीन्स एक एंग्री एथलीट मीन्स जो एथलीट होता है वो जब गुस्से में होता है तो वो डेफिनेटली कोई ना कोई मिस्टेक करेगा ही, ये कोई भी कोच है, कोई भी सारे ही कोच कहते हैं, इसमें लिखा है एनी कोच विल टेल यू। वॉकिंग अ फ्यू यार्ड फ्रॉम द पिट आई किक डिस्गाइजली एट द डर्ट, मीन्स उन मतलब जो पिट के पास आए, मतलब पिट से आए वो, तो जैसे नहीं कोई वहाँ तो मिट्टी थी, मैं डर्ट थी, तो वो जब आए पिट के पास से तो उन्होंने ना अपना पैर गुस्से में मारा मैं डस्ट पे, सडनली आई फेल्ट हैंड ऑन माई शोल्डर, मीन्स फिर उन्होंने देखा मेरे शोल्डर पे किसी ने हाथ रखा है। आई टर्न टू लुक इन टू द फ्रेंडली ब्लू आइज ऑफ द टॉल जर्मन ब्रॉड जंपर, मीन्स उन्होंने फिर देखा कि जो हाथ रखा है, फिर जब उन्होंने टर्न किया तो उन्होंने देखा एक फ्रेंडली ब्लू आइस, मीन्स यहाँ पे फ्रेंडली ब्लू आइस को अंडरलाइन कर लीजिए, और यहाँ पे टॉल जर्मन को भी अंडरलाइन कर लीजिए कि जो टॉल जर्मन, यहाँ पे लूज लॉन्ग की बात हो रही है, यहाँ पे हमें थर्ड पैराग्राफ में आई थिंक थर्ड पैराग्राफ में हमें बताया भी गया था, तो जो यहाँ पे लूज लॉन्ग आया था उसके पास, उसके शोल्डर पे लूज लॉन्ग ने हाथ रखा था, तो वो इसका करेक्टरिस्टिक अगर मिल गया तो देखिए जैसे ये फ्रेंडली है, उसकी ब्लू आइज़ हैं और जर्मन टॉल जर्मन है, तो इसमें फोर चीज़ मिल गई हमको, सॉरी थ्री चीज़ मिली। ही हैड ईजली क्वालिफाइड फॉर द फाइनल्स ऑन द फर्स्ट अटेम्प्ट, ही ऑफर्ड मी अ फर्म हैंड शेक, मीन्स इसमें बताया कि उसने एक ही ट्रायल में वो क्वालिफाई हो गया था, यहाँ मतलब क्वालिफाई होने के लिए भी थ्री ट्रायल्स थी, तो जो जेसी एवंस थे उसने टू ट्रायल्स थी वो ऐसी बेकार कर दी थी, मतलब गुस्से में आया तो उसके मिस्टेक हो गई, तो वो वैसे ही फाउल हो गया था उसका, तो और ये लूज लॉन्ग था, इसने क्या किया था, इसने फर्स्ट ट्रायल में ही क्वालिफाई कर लिया था, और वो उससे हैंडशेक के लिए ऑफर कर रहा था। जेसी एवंस, आई एम लूज लॉन्ग, आई डोंट थिंक यू वी हैव मेट, ही स्पोक इंग्लिश वेल थ्रू विद अ जर्मन ट्विस्ट टू इट,
भाई इसमें था कि मतलब जो लूस लॉन्ग था वो आया, उसने बोला जेसी एवेंस आई एम लूस लॉन्ग। तो उसने ऐसे बोला कि उसमें थोड़ा सा जर्मन की लैंग्वेज का थोड़ा ट्विस्ट था। ग्लैड टू मीट यू आई सेड, मीन्स जेसी एवेंस ने बोला ग्लैड टू मीट यू। देन ट्राइंग टू हाइड माई सेल्फ हाइड माई नर्वनेस आई एड हाउ आर यू, मीन्स वो नर्वस हो गया था। नर्वस तो था ही कि वो फाउल उसके फाउल हो गए थे, तो वो अपने नर्वसनेस को मतलब हाइड करने के लिए उसने बोला हाउ आर यू। तो लुजलोंग ने बोला आई एम फाइन एंड हाउ आर यू। तो और फिर जो लुजलोंग ने बोला आई एम फाइन एंड हाउ आर यू, तो जेसी आमेंस ने बोला व्हाट डू यू मीन, मीन्स व्हाट डू यू मीन का मैं मतलब कैसे बताऊँ आपको, मे बी आप समझ गए होंगे। यू समथिंग मस्ट बी ईटिंग यू ही सेड, मीन्स लूज लॉन्ग था जो उसने बोला समथिंग मस्ट बी ईटिंग यू। गाइस इसको अंडरलाइन कर लीजिए, मस्ट बी ईटिंग यू को मीन्स हम लोग नहीं कहते हैं कोई चीज़ है जो तुम्हें खा रही है, मीन्स अंदर से परेशान कर रही है वो चीज़, समथिंग मस्ट बी ईटिंग यू। प्राउड द वे फॉरनर्स आर वेन दे हैव मास्टर्ड अ बिट अमेरिकन स्लैग, यू शुड बी एबल टू क्वालिफाई विद योर आइज क्लोज्ड। बिलीव मी आई नो इट, आई बिलीव मी आई नो इट आई टोल्ड हिम एंड इट फेल्ट गुड टू से दैट समवन, मीन्स उन्होंने बोला कि बिलीव मी कि मुझे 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 भरोसा है कि मतलब फिर एक लाइन छूट गया आई थिंक। हाँ यहाँ पे बोला कि लुज लॉन्ग ने कि तुम कर सकते हो, तब उसने बोला कि हाँ मुझे पता है मैं कर सकता हूँ। तो फॉर द नेक्स्ट फ्यू मिनट्स वी टॉक टुगेदर, आई डिडेंट टेल लुज लॉन्ग व्हाट वाज ईटिंग मींस। इसमें है कि हम लोग मतलब कुछ मिनट्स तक बात करते रहे, लेकिन मैंने अभी तक उसे नहीं बताया कि मुझे क्या मतलब ईटिंग मतलब क्या मेरे अंदर चल रहा है, कि मीन्स व्हाट इज ईटिंग मी। अंडरस्टूड टू एंगर एंड रीजन, ऑल्दो ही डिड बीइंग स्कूल्ड इन द नाजीज यूथ मूवमेंट ही डिडंट बिलीव द आर। हाँ यहाँ पे एक अंडरलाइन कर लीजिए ही, दैट इज लास्ट पैरा, यहाँ पे थर्ड लाइन पे ऑल्दो ही डिड बीइंग स्कूल्ड इन नाजीज यूथ मूवमेंट, इसको अंडरलाइन कर लीजिए कि मीन्स जो लुजलॉन्ग थे उसके स्कूलिंग के बारे में बताई गई है कि उन्होंने नाजी यूथ मूवमेंट में पढ़ा है, फिर भी वो जो आर्यन सुप्रीमेसी है ये जो थ्योरी है उसको नहीं मानते हैं। वी लाफ ओवर द फैक्ट दैट रियली लुक द पार्ट तो एनरिच्ड एंड इन रिज टॉलर दैन आई, ही हैड अ स्लिम ही हैड अ लीन, लीन का मीनिंग होता है स्लिम, मस्कुलर फ्रेम एंड क्लियर ब्लू आइज। इसको अंडरलाइन कर लीजिए यहाँ से, ही हैड अ लीन मस्कुलर फ्रेम क्लियर ब्लू आइज ब्रॉन्ड हेयर एंड स्ट्राइकिंगली हैंडसम चेरिस्ड फेस। तो गाइस ये जो टू लाइंस में ये जो लूज लॉन्ग है उसका पूरा फिजिकल अपीरियंस बताया गया है। फाइनली सीइंग दैट आई हैड क्लैम्प डाउन सम व्हाट ही पॉइंटेड टू, ओके लुक ही सेड, मींस जो ही सेड ही जो है वो लूज लॉन्ग के को रेफर कर रहा है, मींस लूज लॉन्ग ने बोला देखो why don't you draw a line a few inches in a back of the broad and aim at making your take off from there। गाइज इसको भी अंडरलाइन कर लीजिए क्योंकि ये इसका एडवाइस है कि लुसलोंग ने जो जेसी एवंस को एक एडवाइस दी थी कि कुछ लाइन जो है कि ड्रॉ जो तुम्हारा बोर्ड है जहाँ पे तुम्हें जहाँ ये बोर्ड होता है इस पे तुम्हें ब्रॉड जंप करना होता है, तो ये इसके पहले तुम क्यों नहीं बनाते हो लाइन, क्योंकि एक्चुअली हमको पता है कि जब हम ऐसे हम अगर खड़े हैं तो हम ऐसे कूदेंगे तो बस यहीं तक जाएंगे या यहाँ तक जा सकते हैं।
मतलब अपने एम तक नहीं पहुंच सकते हम कुछ देर जब हम पहले कुछ डिस्टेंस पहले से भागते हुए आते हैं तब कूदते तो हम हाई थोड़ा तेज मतलब दूर डिस्टेंस तक जाते हैं। तो इसने यही बोला है कि तुम एक लाइन ड्रॉ करो कुछ इंचेस पीछे से कि जो तुम्हारा बोर्ड है और द एम जहाँ से तुम्हें एम है जहाँ से तुम्हें टेक ऑफ करना है। अगर इसमें आ जाता है व्हाट वाज द एडवाइस ऑफ लूज लॉन्ग गिवन टू जेसी आवेंस दैट इसमें लिख सकते हैं द एडवाइस वाज टू ड्रॉ अ लाइन फ्यू इंचेस इन अ बैक ऑफ अ बोर्ड एंड एम टू मेकिंग योर टेक ऑफ फ्रॉम देयर यू विल बी श्योर नॉट टू फाउल। मैं श्योर हूँ कि तो उसके बाद तुम्हारा फाउल नहीं होगा एंड यू सर्टेनली आउट टू जम्प एनफ टू क्वालिफाई मीन्स तुम इतना कर लोगे कि तुम इतना जम्प कर लोगे कि तुम क्वालिफाई हो सकते हो। वॉट डज इज मैटर इफ यू आर नॉट फर्स्ट इन अ ट्राई इस टुमारो वॉट काउंट्स इसका कोई इसे ये कोई मैटर नहीं करता कि तुम फर्स्ट ट्रायल में तुम क्वालिफाई नहीं हुए हो या तुम इस ट्रायल में फर्स्ट नहीं आए हो। टुमारो इज़ वॉट काउंट्स को अंडरलाइन कर लिया इसका मीनिंग आता है तो मीन्स इन्होंने बोला है कि टुमारो इज़ वॉट काउंट्स कि अभी का नहीं देखा जाएगा कल जो कल होगा वो देखा जाएगा। सडनली ऑल द टेंशन सीम टू बी एब आउट ऑफ माई बॉडी एज द ट्रूथ ऑफ वॉट ही हैड सेड हेनरी मी Confidently, I drew a line a full foot in the back of the board and proceed to jump from there. I qualified with almost foot to spare. Means, फिर उन्होंने जो जेसी एवंस थे उसने लूज लॉन्ग की जेसी एवंस ने लूज लॉन्ग की एडवाइस को माना एक्सेप्ट किया और वो उसको इम्प्लीमेंट किया तो वो क्वालिफाई हो गए। That night, I walked over the Luzlong's room in the Olympic Village to thank him. Means, उसी night, जिस night उसने जो ये advice दी थी उसी night में गया जेसी एवंस गए Luzlong के room में Olympic Village में। ओलंपिक विलेज को भी अंडरलाइन कर सकते हैं अगर आपको याद रहे तो मत करिए अगर नहीं याद रहे तो अंडरलाइन कर लीजिए क्योंकि ये एक प्लेस पूछी जाती है कि वो कहाँ गया तो उनको थैंक करने के लिए उनको थैंक करने के लिए गए थे लूज लॉन्ग को कि उन्हीं की वजह से जेसी एवंस इतना मतलब उन वो क्वालिफाई हुए हैं। आई न्यू दैट इफ़ इट हैडंट बीन फॉर हिम आई प्रोबेबली वुडेंट बी जम्पिंग इन द फाइनल्स टू फॉलिंग मीन्स यही है कि मुझे मतलब अगर आप नहीं बताते तो मैं क्वालिफाई नहीं हो पाता। वी सैट इन अ क्वार्टर्स एंड टॉक फॉर टू आवर्स को अंडरलाइन कर लीजिए मार्क कर लीजिए की वर्ड है कि यहाँ पे सबसे पहले फर्स्ट मीट में उन्होंने फ्यू मिनट्स कुछ मिनट ही बस बात की फिर उसके बाद जब थैंक करने गए तो उन्होंने 2 आवर्स बात की थी। अबाउट द ट्रैक अब किस किस बारे में बात की इसको भी अंडरलाइन कर लीजिए। अबाउट द ट्रैक फील्ड आवर सेल्फ एंड द वर्स्ट सिचुएशन एंड डोजन अदर थिंग्स मीन्स उन्होंने ट्रैक के बारे में बात की फील्ड के बारे में बात की उन्होंने अपने बारे में बात की और द वर्ल्ड के सिचुएशन के बारे में बात की और ये सब वो डिक्टेटरशिप ये सब हिटलर ये सब के बारे में। व्हेन आई फाइनली गॉट अप टू लीव वी बोथ न्यू दैट अ रियल फ्रेंडशिप हैड बीन फॉर्म्ड लूज वुड गो आउट टू द फील्ड दैट द नेक्स्ट डे ट्राइंग टू बीट मी इफ ही कुड बट आई न्यू दैट ही वॉन्टेड टू टू माई बेस्ट इवन इफ द मेंट माई विन। हाँ गाइस इसमें है कि जो मतलब जब वो लोग नेक्स्ट डे हो गया फाइनल राउंड था ओलंपिक गेम्स में तो जो लूज लॉन्ग था वो अपना बेस्ट कर रहा था लेकिन जैसे एवंस को पता था कि लूज लॉन्ग ये चाहता है कि वो जीत जाए मतलब ये नहीं होगा कि अगर वो जीत गया तो उसे बिल्कुल मतलब बहुत ख़राब लगेगा नहीं
अगर जैसे एवेंस जीत गए तो उसे और खुशी होगी। एज आई टर्न आउट लुस ब्रोक हिज ओन पास रिकॉर्ड आई डूइंग सो ही पुश्ड मी ऑन टू पीक परफॉर्मेंस आई रिमेंबर दैट एट द इंस्टेंट आई लैंडेड फ्रॉम माई फाइनल जम्प द वन विच सेट ओलंपिक रिकॉर्ड ऑफ 26 feet 5 by 16 inches he was at my side congratulating me guys इसमें है कि मतलब जो जो लुसलोंग थे वो हार गए थे, उन्होंने अपना रिकॉर्ड तोड़ दिया था, और ये जो जेसी एवेंस थे वो जीत गए थे, तो उन्होंने जो लुसलोंग थे वो आए और उन्होंने परफॉर्म उसको ही पुश्ड मी, उन्होंने मतलब एक बैक पे नहीं कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं, वो उन्होंने परफॉर्मेंस के लिए कॉन्ग्रेचुलेट किया, और जो जेसी एवेंस थे उन्होंने रिकॉर्ड बनाया 26 feet 5 by 16 inches। गाइस यहाँ पे टू रिकॉर्ड बने हैं, एक जो है वो फाइनल्स में और एक जो था वो यहाँ पे पेज नंबर 104 पे है, जो फ्रंट पेज है जो अपना ग्रेटेस्ट ओलंपिक प्राइस का, इस पे उन्होंने ओहियो स्टेट यूनिवर्सिटी में जो रिकॉर्ड बनाया था वो। ये दोनों रिकॉर्ड गाइस आपको बहुत अच्छे से लर्न करने ये आते हैं। डिस्पाइट द हिटलर ग्लैड एट असिस्टेड, हाँ तो गाइज इसमें क्या था, जो जेसी एवेंस के पास लुसलोंग आए उसे कॉन्ग्रेचुलेट किया, और वो और जो उनका उनका हैंड शेकेंड किया, एंड वॉज फेक इट वॉजेंट अ फेक स्माइल विद अ ब्रोकन हार्ट शॉर्ट अ ग्रिप। गाइस ये क्या होता है कि जैसे अगर हम लोग भी ऐसा करते हैं कि जैसे हम नहीं जीत पाए, हमारा फ्रेंड जीत गया, तो भाई कॉन्ग्रेचुलेट तो करना ही है, उसको विशेस तो देनी ही है, तो एक स्माइल करते हैं फिर विश देते हैं, तो उसमें क्या हम अंदर से भी चाहे कुछ भी बोल रहे हो लेकिन एक स्माइल के साथ उसे कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं, तो उसमें ये नहीं था कि वो मींस वो फेक स्माइल नहीं थी, हम लोग फेक स्माइल कर देते हैं मींस इसके मतलब जो लुसलोंग था वो फेक स्माइल से उसे कॉन्ग्रेचुलेट नहीं कर रहा था। एंड यहाँ पे सबसे लास्ट पैराग्राफ में जो बोल्ड वर्डेड मींस जो हाईलाइटेड वर्ड्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। यू कैन मेल्ट डाउन ऑल द गोल्ड मेडल एंड कप्स I have and they couldn't be plating on the 24-carat friendship I felt for Luzlong that time. Means उन्होंने बोला कि अगर कोई गोल्ड मेडल जो उन्हें मिले हैं, उन्हें 4 गोल्ड मेडल्स मिले थे, और जो गोल्ड मेडल उन्हें मिले हैं और जो कप्स मिले हैं, अगर उसको भी मेल्ट करके हम अगर एक मतलब 24-carat फ्रेंडशिप पे प्लेट करना चाहें तो नहीं कर सकते, वो भी कम पड़ेगा। तो उन मतलब वो इतना लुसलोंग को अपना मींस बेस्ट फ्रेंड मानने लगे थे। आई रियलाइज देन टू दैट लुस वॉज अ एपिटोम ऑफ वॉट पेरीडिकोबर्टिन। गाइस मिस करेम प्रोनाउंसिएशन मुझे नहीं आ रहा है इसका, यहाँ पे अंडरलाइन कर लीजिए, जो पेरीडिकोबर्टिन जो है ये जो ओलंपिक गेम्स था उनके फाउंडर थे, ये मॉडर्न ओलंपिक गेम्स के। मस्ट हैव माइंड व्हेन ही सेड द इम्पॉर्टेंट थिंग्स, और जो ये जो फाउंडर थे उन्होंने उनको बोला कि द इम्पॉर्टेंट थिंग इन द ओलंपिक गेम इज़ नॉट विनिंग बट द टेकिंग पार्ट एसेंशियल थिंग। हाँ इस जो फाउंडर थे तो उन्होंने बोला कि एक ये इम्पॉर्टेंट नहीं है कि आप जीते, ये इम्पॉर्टेंट है आपने उसमें पार्ट लिया और आपने उसके लिए फाइट की। तो गाइस हमारा यहाँ पे चैप्टर फिनिश होता है, आपको कोई भी डाउट हो इससे रिलेटेड तो प्लीज़ गाइस मुझे कमेंट करिए, कमेंट में क्वेश्चंस कर सकते हैं आप। गाइस एक क्वेश्चन बहुत आता है, फॉर द अप्रोप्रिएशन और अप्रोप्रिएट टाइटल, तो दिस टाइटल इज़ वेरी अप्रोप्रिएट,
द टाइटल इज़ द माई ग्रेटेस्ट ओलंपिक प्राइज। तो इसमें क्या आता है, इसमें फर्स्ट जो अगर हम स्टार्टिंग में पढ़ेंगे तो हमको ये लग रहा है कि ओलंपिक प्राइज जो मतलब जो कप्स होते हैं, गोल्ड मेडल्स, इन सब के लिए बात कर रहे हैं। लेकिन हम लास्ट में जब पढ़ के आएंगे पढ़ेंगे तब हमको पता चलेगा, देन वी गेट नो दैट द प्राइज इज़ फ्रेंडशिप, कि मीन्स उन्हें एक प्राइज मिला जो कि फ्रेंड था, दैट इज़ लूज लॉन्ग। गाइज हमारे ये जो ट्रेजर ट्रोव है इसमें उसकी जो जेसी एवंस उसकी डेट नहीं लिखी है, लेकिन अगर आपके पास वर्कबुक हो तो आप वर्कबुक में देख सकते हैं, और अभी भी आप ऐसे देख सकते हैं कि जो एक जो जेसी एवंस थे वो एक अमेरिकन थे, अफ्रीकन अमेरिकन थे जो कि नीग्रो थे, और उनकी एज थी 22 ईयर, वो 22 ईयर्स के थे। और जो लुजलोंग थे, ऐसा नहीं है कि लुजलोंग हार गए तो उन्हें कोई मेडल नहीं मिला, लुजलोंग जो मतलब जो जेसी एवंस से उन्हें गोल्ड मेडल मिला था और जो लुजलोंग को सिल्वर मेडल मिला था। गाइस इसकी थीम है, इसके टू थीम है, ट्रू स्पिरिट ऑफ स्पोर्ट्समैनशिप, मींस स्पोर्ट्समैनशिप में इसमें क्या है कि जो लुजलोंग थे, एक अच्छा स्पोर्टमैन वही होता है, जैसे हम लोग ने एक ऐड भी आता होगा, मे भी आप लोग ने देखा हो, बॉनबीटा का ऐड आता है कि एक अच्छा इंसान वही होता है या कि जो सभी को लेके चले। तो मीन्स यही एक अच्छे स्पोर्ट्समैन भी वो होता है कि अपना तो काम करे लेकिन सभी को लेके भी चले, मीन्स वो दोनों एक ही ओलंपिक गेम के लिए अपीयर होने जा रहे थे, लेकिन फिर भी लुजलोंग ने ये जेसी एवंस की हेल्प की। और ये इसका एक सिंबल है, ये इंडिकेट करता है कि बहुत मतलब अच्छे स्पोर्ट्समैन थे, कि उन्होंने अपना भी बेस्ट दिया और अपने जो जितने अपना जो फ्रेंड है उनको उसको भी हेल्प की। और यहाँ पे शोइंग केस ट्रू फ्रेंडशिप, यहाँ पे ट्रू फ्रेंडशिप का तो पता ही चल रहा है कि जो लुजलोंग थे और जेसी एवंस थे वो दोनों ही एक ही चीज़ के लिए अपीयर होने जा रहे थे, लेकिन फिर भी उन्होंने हेल्प की और बहुत अच्छी फ्रेंडशिप मतलब फ्रेंडशिप फॉर्म हो गई थी। और यही सब है कि उन्हें बहुत अच्छा फ्रेंड मिल गया था, फिर उसके बाद उन्होंने थैंक किया, तो वो सब मतलब 2 आवर्स तक बात कर रहे थे ट्रैक फील्ड उनके बारे में और ये सारी चीज़ें। तो गाइस यहाँ हमारा चैप्टर क्लोज होता है, तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब दिस चैनल।